want? मौसम बदलते ही गर्म कपड़े पहनाए थे, फिर भी खांसी बुखार। गर्म कपड़े काफी नहीं, ये दूसरों से मिले कीटाणुओं से भी हो सकता है। सुपरस्टार, जल्दी ठीक हो जाओगी। बाथरूम? वाह। अब ये हमेशा सुरक्षित रहेगी। नई लाइफबॉय में है एक्टिव 5 जो आम साबुन के मुकाबले कीटाणुओं से दे 100% बेहतर सुरक्षा। लाइफबॉय, अब मौसम बदलने का कोई डर नहीं। IPHA द्वारा प्रमाणित।